खयानत ना करें जब वादा करें उसकी खिलाफ वर्जी ना करें जब कोई चीज खरीदें उसमें ऐब ना निकालें जब कुछ बेचें उसकी बेजा तारीफ ना करें किसी का कुछ आता हो तो उसकी अदायगी में सुस्ती ना करें और किसी से कुछ लेना हो तो वसूली में सख्ती ना करें अल्लाह अकबर हेडिंग क्या है सबसे पाकिजा कमाई उन ताजरों की है पाकिजा कमाई हासिल पा, करनी है ओनली द सेवन पॉइंट्स कोशिश करें याद कर लें जिंदगी भर अगर ये सात ओसूल याद कर लिए अच्छा ये सिर्फ पाकिजा कमाई के असूल नहीं है ये बिजनेस ग्रो भी करना है इसमें क्योंकि अल्लाह राजी हो जाएगा तो तरक्की मिलनी और अगर आज भी आप इसको किसी बिजनेस मैन पर रखें ना और अगर ये सातों पर वो अमल कर रहा है आप देखिए उसका बिजनेस ग्रो कर रहा होगा वो कामयाब बिजनेसमैन होगा गलती यही हो जाती है नंबर वन क्या फरमाया कमाई किसकी बात करें झूठ ना बोलें आज कितना झूठ बोलते है ताज़र हैं अल्लाह की कसम खरीदी इतने की है। थोड़ी में उसने मुझे दे भी दी तो क्यों ऐसा किया माल तो बिक गया मगर आपकी रोजी तो हराम हो गई ना यह नाजायज हो गई गुना किया झूठ नहीं बोलना फरमाया अमानत रखी जाए तो खयानत ना करें े बहुत बड़ा मसला है हिसाब किताब में डंडी मार रहे होते हैं कोई चीज़ कोई भूल जाए तो बंदा कहता है चलो वो भूल गया मेरी हो गई नहीं मोमिन अमीन होता है अल्लाह के नबी आल सलात उसम ने भी तिजारत की है। याद रखिएगा आपको किस चीज़ की कमी थी आप तो दुआ फरमाते जन्नत की नेमतें आ जाती ये सारी कायनात बनाई आपके लिए गई है ना ही इज द रीजन ऑफ द ऑल क्रिएशन आप तो वजह तखलीक कायनात थे मगर तरबियत क्या हुई हमारी कि आपने भी बिजनेस किया आपने भी रिसकी हलाल के लिए कोशिश की तो आपको लोगों ने क्या कहा उसके बाद अमीन आप सादिक थे अमीन थे सच बोलने वाला क्या होता है सादिक होता है ना पहला पहला उसूल क्या झूठ ना बोले तो इसका मतलब सादिक होना चाहिए बंदा दूसरा उसूल क्या बयान किया अमानतदार होना चाहिए अमानतदार कौन होता है अमीन तो जो नबी पाक के अलकाबाद थे पहले तो दोनों स्टेप पे वो अमल करना है अब आप तीसरे पे आ जाएं, तो फरमाया कि वादा करें तो खिलाफ वर्जी ना करें अल्लाह अकबर ये ऐसा प्रॉब्लम है ना आज के और वो बिजनेस मैन बर्बाद ही वही होते हैं कल ले लो हां बस पैसे परसों पैसे ले लो फिक्र ही ना करो है आपका काम हो जाएगा आपका माल तैयार हो जाएगा ये जितने झूठे वादे करने वाले होते हैं एक दो बार तो उनकी डील हो जाती है आगे कोई उनको ऑर्डर नहीं मिलता आगे उनके साथ कोई काम करना पसंद नहीं करता अगर आप अपने वादे पूरे करते हैं अच्छा आप खुद देख ले आप किससे परचेज करना पसंद करते हैं क्या जो टाइम देता है टाइम पे पैसे दे देता है टाइम पे चीजें मिल जाती हैं ऑर्डर टाइम पे कंप्लीट हो जाता है अब तो ऑनलाइन ऑर्डर का जमाना है ठीक है ना तो ऑनलाइन ऑर्डर में क्या होता है ऑनलाइन ऑर्डर में भी यही होता है कि आप जनाब जो है वो जो टाइम पे डिलीवरी देता है आप उसके साथ काम कर रहे होते हैं तो क्या फरमाया वादा करें तो पूरा करें थर्ड जो उसूल था चौथा फरमाया जब कोई चीज खरीदे उसमें ऐपना निकाले ये बड़ा प्रॉब्लम है खरीदने गए भाई तुम्हारी चीज़ तो है ही घटिया तुम्हारा तो माल ही ठीक नहीं है तो अब आप सोचें कि आप खरीदते वक्त उसके माल में ऐब निकाल रहे हैं हालांकि वो ऐब नहीं है ताकि रेट कम हो जाए ये गलत है फिर फरमाया बेचें तो उसकी बेजा तारीफ ना करें सुबहान अल्लाह माशा हमारी प्रोडक्ट तो बहुत अच्छी है हंड्रेड परसेंट अच्छी है उतने कस्बे खाएंगे घर आके देखो तो चीज़ें खराब निकलती हैं फरमाइए ये ना करें चार हो गई फिर फरमाया किसी का आता हो तो उसको देने में सुस्ती ना करें पेमेंट आ गई टाइम आ गया टाइम पे दे दें आपने वसूल कर दें तो सख्ती ना करें काश ये छे सात उसूल याद हो जाए ना यू विल बी द सक्सेसफुल बिजनेसमैन